एक यंग इंडियन चेस ग्रैंडमास्टर विदित गुजराती ने वो बोल दिया जो देश के बड़े बड़े क्रिकेटर्स बोलने से डरते हैं। विदित ने एक सिंपल सी बात कही कि कैसे बांग्लादेशी हिंदू जिनकी पॉपुलेशन कभी 30% थी आज सिर्फ 8% रह गई। ये कोई नॉर्मल पॉपुलेशन डिक्लाइन नहीं है, ये एक साइलेंट एथनिक क्लिंजिंग है। देश में गाजा के नाम पर रोने वाले तो कई है, पर बरसों बाद शायद हिंदुओं पर किसी ने कुछ कहा है। विदित जैसा यंगस्टर जो इंडियन चेस का ब्रांड बन रहा है वो अपनी आवाज़ उठाता है, लेकिन हमारे क्रिकेट के सो कॉल्ड सुपरस्टार्स जो बांग्लादेश के साथ सीरीज भी खेलते हैं, इनकी बीवियां ऑल आइज ऑफ रफा पर इंस्टाग्राम स्टोरीज भी लगाती हैं, पर शायद ही कभी किसी ने बांग्लादेश के हिंदुओं के लिए कुछ बोला हो। ये सिर्फ एक ट्वीट नहीं था, ये एक कॉन्शियंस की आवाज़ थी और शायद एक साइलेंट रिमाइंडर भी कि हीरो सिर्फ ग्राउंड पे नहीं कभी कभी बोर्ड पे भी मिलते हैं। सो सैल्यूट टू विदित गुजराती, एन इंडियन स्पोर्ट्समैन विद अ स्पाइन।